नदी के किनारे एक गाय मटके में पानी भरती है और उसे अपने सिर पर रखकर वापस आ रही होती है। रास्ते में कुछ शरारती बंदर उसका मटका छीनकर पानी गिरा देते हैं और उसे तंग करते हैं। गाय यह वाकया अपने बैल को सुनाती है। बैल गुस्से में बंदरों को ढूंढता है और उनसे पानी से भरे मटके गाय के घर तक पहुंचाने को कहता है। वह बंदरों का समूह पानी का मटका लेकर गाय के घर पहुंच जाता है और उससे माफी मांगता है। दोस्तों, बैल की बहादुरी के लिए एक लाइक तो बनता है।